Let us say beta conversion of galvanometer into an ammeter beta. Ammeter mein, how we can convert a simple galvanometer into an ammeter? In that case, first question that it arises that why we are not able to use galvanometer in order to measure the current while it is just a current detecting device. हम जब भी कहते हैं गैल्वेनोमीटर हमारा करंट को डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, इसको हम करंट डिटेक्टिंग डिवाइस कह देते हैं. तो इसको बेटे हम करंट की मेजरमेंट के लिए क्यों नहीं यूज कर सकते, इसका क्या रीजन है? अगर आप गैल्वेनोमीटर को डायरेक्टली करंट को मेजरमेंट करने के लिए यूज कर लेंगे, देन बेटे व्हाट विल हैपन कि वहां पे गैल्वेनोमीटर इट हैज गॉट लार्ज रेजिस्टेंस. बेटे लार्ज रेजिस्टेंस होने की वजह से क्या होगा, आपका ओरिजिनल करंट जो है बिकॉज ऑफ आपके सर्किट में लार्ज रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस हो जाएगा, करंट की वैल्यू चेंज हो सकती है. सेकेंडली आपका जो लार्ज करंट अगर सर्किट में फ्लो कर जाएगा, देन इट ए प्रॉब्लम मे बी देयर दैट कि आपका जो है गैल्वेनोमीटर इट मे गेट डैमेज्ड आल्सो. दोनों आपकी पॉसिबिलिटीज बनी रहती हैं. इसीलिए जब भी हम करंट के मेजरमेंट की बात करते हैं, it is always advised to convert the galvanometer into the ammeter beta. ab hum conversion karenge kaise beta, we always convert the galvanometer into the ammeter by attaching a shunt resistance. a shunt is basically a low resistance beta, low resistance in parallel with the galvanometer beta. अगर सर्किट सेटअप की बात करके देखें तो वी विल बी हैविंग दैट बेटा, लेट इट बी द केस ऑफ योर गैल्वेनोमीटर. ओरिजिनली यू आर टॉकिंग अबाउट द गैल्वेनोमीटर एंड हेयर वी अप्लाई ए स्मॉल रेजिस्टेंस इन पैरेलल टू दिस गैल्वेनोमीटर. And let me call this as the shunt resistance beta. Furthermore, we can imagine that let a total current I enters this whole setup. Now, dear children, this complete setup, including the shunt and the galvanometer, this is called your ammeter beta. When the current I is entering, out of this current IIG will be flowing through the galvanometer branch. The remaining amount of the current, total it was I, the remaining will be I minus IG. So it will be flowing through the shunt resistance as such. Yes? नहीं नहीं बेटे ज्यादा नहीं होगा. When we are talking about the parallel combination, always keep in mind that whenever we are talking about the parallel combination, effective resistance decreases with it. Effective resistance decreases, and as a result of that, we can say that beta, over here beta, we can manage this effective resistance to be less in comparison to the galvanometer. You can just make a small calculation. Suppose that it is 50 ohm, it is your 10 ohm. So when you will be combining or calculating the effective resistance, it will be 1 by 10 plus 1 by 50, and after solving it will not be more than 50, it will be less beta. So that's how we can say that our effective resistance, it reduces beta. Now over here beta, when we talk about these two particular points, this point as well as beta, this point, this is capital G is the resistance of the galvanometer. When we multiply this resistance with this current, I can say that the voltage across this galvanometer, it will be IG into G. Beta, V is equal to I into R. हम जानते ही हैं बेटा, है ना? और ऐसे ही इसमें भी देखिए,
ये आपका शंट रेजिस्टेंस है तो ये रेजिस्टेंस ही है ना बेटा। रेजिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय दिस करंट, ये आपको इस शंट के अक्रॉस वोल्टेज का ड्रॉप दे देगा, आई माइनस आई जी इनटू एस दे देगा। अब देखिए, व्हेन वी टॉक अबाउट द पैरेलल कॉम्बिनेशन, हमारा रेजिस्टेंस में इसमें कोई भी वोल्टेज में कोई भी चेंज नहीं होता। जितने भी कंपोनेंट्स आप पैरेलल में लगा देते हो, आपका वोल्टेज उन सबके अक्रॉस सेम ही रहता है। तो वी विल बी सेइंग दैट आई जी इंटू जी इट इज आई माइनस आई जी इंटू एस बेटा। हमें शंट रेजिस्टेंस की रिक्वायरमेंट है, हम कैलकुलेट करना चाहते हैं कि शंट कितना होगा सो दैट कि हम अपने गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट कर सकें। सो शंट रेजिस्टेंस एस जो है इट विल बी आई जी इंटू कैपिटल जी, ये टर्म को मैं शिफ्ट कर दूंगा बेटे इस तरफ, सो इट विल बी आई माइनस आई जी बेटे। और इसको बेटे आप रीअरेंज कर सकते हो थोड़ा सा शंट रेजिस्टेंस की कैलकुलेशन के लिए, इट विल बी आई जी अपॉन दिस इज आई माइनस गैल्वेनोमीटर करंट आई जी इंटू बेटा कैपिटल जी। सो दिस इज हाउ बेटे यू कैन कैलकुलेट द शंट रेजिस्टेंस दैट इज रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर इनटू द एमीटर बेटा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जैसे आप पूछ रहे थे कि रेजिस्टेंस बढ़ना जाए, आइए एक बार कैलकुलेट करके देख लेते हैं हमारा इस केस में इफेक्टिव रेजिस्टेंस बेटे कितना हो जाएगा। वी कैन से दैट दिस इज 1/1/R इफेक्टिव, दिस इज इक्वल टू बेटे 1/S, ये शंट का रेजिस्टेंस, प्लस 1/G। इसको थोड़ा सा आप बेटे सॉल्व कर लीजिए, S इंटू जी जी प्लस S। एंड डियर चिल्ड्रन, व्हेन वी रीअरेंज दीज टर्म्स वी मस्ट बी हैविंग दैट आपका जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है कॉम्बिनेशन का गैल्वेनोमीटर और शंट के कॉम्बिनेशन का, इट विल बी इक्वल टू बेटा एस इंटू जी अपॉन जी प्लस एस देते। तो अगर हम छोटा सा एक एग्जांपल लेके करके देखें यहाँ पे, जैसे हम कह ही रहे थे, इमेजिन कर लीजिए गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 100 ओम है, 80 के आसपास होता ही है जनरली, लेट इट बी 100 ओम बेटा। एंड शंट इट इज क्वाइट लो रेजिस्टेंस बेटा, इसको 1 बोल दें, 10 ले लो, चलो लेट इट बी 10 ओम। तो आपका इफेक्टिव रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन का डियर चिल्ड्रन कितना बन गया, ये जी था, हियर इट इज एस, 10 × 100/1/10 हो गया जी बेटा, 10 गेटिंग कैंसल्ड, सो दिस इज 100/11। एंड व्हेन वी विल बी सॉल्विंग इट, इट विल बी लेस देन 10। सो दिस इज हाउ द रेजिस्टेंस ऑफ द कॉम्बिनेशन इट बेटे ड्रास्टिकली डिक्रीजेस व्हेन वी आर अडॉप्टिंग द शंट रेजिस्टेंस इन पैरेलल विद द गैल्वेनोमीटर इन ऑर्डर टू कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर इनटू द एमीटर बेटे। शंट का रेजिस्टेंस इस केस में शंट आप छोटा लगाओगे, अदरवाइज अगर आप वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करोगे देयर लार्ज रेजिस्टेंस इज बेटे नीडेड। सो इन दिस केस बेटे जो आपका ये वाला शंट रेजिस्टेंस बन रहा है इट इज क्वाइट लो रेजिस्टेंस। अगर हम आइडियल उसकी बात करें, आइडियल एमीटर की बात करें, आइडियल एमीटर के केस में बेटा हमारा जो रेजिस्टेंस है दैट इज इक्वल टू बेटे प्रैक्टिकली 0। सो व्हेन एवर वी आर टॉकिंग अबाउट द आइडियल रेजिस्टेंस आइडियल एमीटर वी विल ऑलवेज से दैट बेटा द केस ऑफ द रेजिस्टेंस इन दैट केस दैट विल बी बेटे 0। और इन सिंपल वर्ड्स बेटा रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस ऑफ एन आइडियल एमीटर इज 0 बेटा। इस चीज को आप अपने माइंड में हमेशा रखिए। सो दीज आर द स्टेप्स टू कन्वर्ट योर गैल्वेनोमीटर इनटू द वोल्ट मीटर बेटे, और आप अकॉर्डिंगली इन चीजों को मैनेज कर सकते हैं। सो लेट अस विद ए फर्दर प्रोसीड विद द डिस्कशन, लेट्स कंटिन्यू बेटा।
इसके बाद हमारे पास आ जाता है कन्वर्शन ऑफ दिस गैल्वेनोमीटर इनटू द वोल्ट मीटर. लेट अस प्रोसीड. एनी क्वेश्चन सो फार? हाँ हाँ नहीं नहीं वन नहीं, हाई होता है बेटा, वोल्ट वन नहीं लेते हैं बेटे. जो देखो हमारा आइडियल एमीटर है, इसका रेजिस्टेंस दैट वी विल बी कंसिडरिंग एज जीरो. लेकिन व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट बेटे वोल्ट मीटर, आइडियल वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस बेटे इनफाइनाइट होता है, वन नहीं होता. वन थिंग मे बी दैट मे बी समथिंग अदर कॉन्टेक्स्ट बेटे, इसमें नहीं, इसके केस में नहीं लिखवाया होगा. वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस जो है वो डिपेंड करता है कि अब आप किस पर्पज के लिए यूज कर रहे हो. लेकिन जब आप कन्वर्शन की बात करोगे तो यहाँ पे डेफिनेटली आपका जो रेजिस्टेंस आप अटैच करने जा रहे हो ना, दैट शुड बी वेरी हाई. जैसे ये लो था, आपने कहा था ना कि ये बहुत लो रेजिस्टेंस है, एट दैट प्लेस इट शुड बी वेरी हाई रेजिस्टेंस. चलें जी आगे. लेट अस बेटे प्रोसीड फर्दर विद द कन्वर्शन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू द वोल्ट मीटर. बेटे आइए देखें गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कैसे कन्वर्ट करना है और कौन कौन से हमारे इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टेप्स इन्वॉल्व रहेंगे. लेट अस बेटे कंसेंट्रेट अपॉन दिस ऑल. सो वी हैव कन्वर्शन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू वोल्ट मीटर. बेटे जब जब हमें इस कन्वर्शन की जरूरत पड़ती है, वी ऑलवेज कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर इनटू द वोल्ट मीटर बाय अटैचिंग ए हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज विद द गैल्वेनोमीटर. लगाना शंट ही, आप उसको शंट कह लो या अदरवाइज सिंपल रेजिस्टेंस कह लीजिए, दैट इज वन एंड द सेम थिंग. हियर वी हैव दिस गैल्वेनोमीटर एंड हियर इमेजिन वी हैव ए हाई रेजिस्टेंस कैपिटल आर. दिस कैपिटल आर इज कनेक्टेड इन सीरीज विद दिस गैल्वेनोमीटर, दैट इज व्हाई वी वर सेइंग दैट इट इज कनेक्टेड इन सीरीज. और ये पूरे का पूरा जो आपका सेटअप है बेटा, ये वाला बन गया जो है, इसको आप बोल देते हो वोल्ट मीटर बेटा. अब जरा ध्यान दीजिएगा फिर से. इमेजिन दैट बेटा वी हैव ए करंट आई जी एंटरिंग दिस गैल्वेनोमीटर ब्रांच. आई जी करंट आप जब एंटर करवा देते हो, इन दोनों का इफेक्टिव रेजिस्टेंस, बिकॉज दीज आर इन सीरीज बेटा, आर इफेक्टिव जो होगा इट विल बी इक्वल टू जी प्लस आर, इसके बराबर हो जाएगा बेटा, बिकॉज सीरीज में लगाए हुए हैं आपने. अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये पूरे के पूरे डिवाइस के अक्रॉस जो वोल्टेज का ड्रॉप हो जाएगा, जो पोटेंशियल का ड्रॉप हो जाएगा, लेट अस कैलकुलेट दैट वी कितनी इन दोनों के कॉम्बिनेशन के अक्रॉस वोल्टेज आ जाएगी. दैट इज बेटे गोइंग टू बी इक्वल टू आई जी इंटू जी प्लस आर हो जाएगा बेटा. अब आई जी को आप इस तरफ शिफ्ट कर लीजिए, बिकॉज हमें तो आर कैलकुलेट करना है. तो वी विल बी हैविंग बी अपॉन आई जी इज इक्वल टू जी प्लस कैपिटल आर, और आपका कैपिटल आर जो है इट इज बी द वोल्टेज अक्रॉस द कॉम्बिनेशन डिवाइडेड बाई आई जी माइनस बेटा कैपिटल जी. इसको मैं इस तरफ शिफ्ट कर देता हूँ. सो इस तरीके से आप बेटे आप अपना जो रिक्वायर्ड रेजिस्टेंस है आपको जो अटैच करना चाहिए सीरीज में इन ऑर्डर टू कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर इनटू द एमीटर, उसकी वैल्यू इतनी आ जाती है. और हमेशा याद रखिए कि आपका जो आइडियल वोल्ट मीटर है, इट हैज गॉट इनफाइनाइट रेजिस्टेंस बेटा. रेजिस्टेंस ऑफ एन आइडियल वोल्ट मीटर इज इनफाइनाइट बेटा. सो इस चीज को आप अपने हमेशा माइंड में रखिए. तो ये दो आपके बेटे कन्वर्शन से गैल्वेनोमीटर के, गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट कर लो, गैल्वेनोमीटर को आप वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर लो, जैसे भी आपको रिक्वायरमेंट हो आप कर सकते हैं. लेकिन कीप वन थिंग इन माइंड, इन टॉपिक्स के ऊपर बेस्ड
छोटा मोटा जरूर एग्जामिनेशन में आपको कुछ ना कुछ, यस डेफिनेटली राइट। चलें जी आगे। इसके बाद बेटे अगर हम अपना लेटेस्ट सिलेबस देखें, सीबीएसई ने जो नया इशू किया है आपको, आई हैव पुट इन द योर ग्रुप आल्सो, आपने आई होप देखा होगा सबने, उसमें हम डायरेक्टली बेटे मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट की बात करेंगे अब इसके बाद। देन आपका जो एक लूप है, सर्कुलर लूप का मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट कितना होगा, देन आपका जो एटम है वो मैग्नेटिक डाइपोल की तरह कैसे बिहेव करेगा, ऑल दैट वी विल बी बेटा हैविंग। सो आइए बेटे, बिफोर गोइंग इनटू द डिटेल्ड डिस्कशंस, लेट अस टॉक अबाउट द मैग्नेट क्या है, मैग्नेट का मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट कितना होता है, और कैसे कैसे करके हम बेटा ये सारा वर्कआउट कर सकते हैं। आइए बेटे देखें, मैग्नेट मैग्नेट एंड इट्स मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट बेटा, इट्स मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट बेटे। मैग्नेट बेटे जैसे हमने प्रीवियसली डिस्कशन किया भी था, बार मैग्नेट की हम जनरली बात किया करते हैं, हमारे पास बार मैग्नेट में इस तरीके का कुछ सेटअप होता है, आप इसको नॉर्थ पोल, इसको साउथ पोल ऑफ द बार मैग्नेट बोल देते हो। नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बीच में जो लेंथ है, व्हाट इज दैट लेंथ कॉल्ड, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल के बीच में, ये मान लीजिए साउथ पोल है, इनके बीच में लेंथ को क्या बोल देते हैं, 2L, तो उसका हमने लिख लिया ना मैथमेटिकली, उसका नाम भी तो कुछ रखा होगा हमने, मैग्नेटिक लेंथ, ठीक है जी। और ये बाहर एंड से लेकर एंड तक, दिस इज ज्योमेट्रिक लेंथ, मैग्नेटिक लेंथ इज 6/7 ऑफ द ज्योमेट्रिक लेंथ, याद रखिए हमेशा, बिकॉज पोल थोड़े से अंदर की तरफ होते हैं, राइट। ओके, सो ये आपका बेटा, आपने जैसे बोला है 2L ले लेंगे, मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ आपने स्मॉल m अज्यूम किया, पोल्स तो बराबर के स्ट्रेंथ के होंगे दोनों, चाहे साउथ हो चाहे नॉर्थ पोल हो। और इसमें अगर हम मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स की बात करें, दे ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम द नॉर्थ पोल एंड टर्मिनेट एट द साउथ पोल, आपको अच्छे से पता है मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ पोल से स्टार्ट होकर साउथ पोल की तरफ ओरिएंटेड रहता है, ये भी आपको पता है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, दिस इज आल्सो नोन टू यू। मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स के ऊपर आप किसी भी पॉइंट पे अगर टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं, दैट गिव्स अस द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड, सॉरी फोर्स नहीं फील्ड एट दैट पॉइंट। और अगर किसी रीजन में मैग्नेटिक लाइंस बिल्कुल पास पास हो, दैट विल बी इंडिकेटिंग द स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड इन दैट रीजन, और अगर दूर दूर हो, दैट विल बी वीक मैग्नेटिक फील्ड एंड ऑल दैट। सो ये कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आप ऑलरेडी आपको आते हैं, कर चुके हैं हम लोग। अब यहाँ पे मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट एंड मैग्नेटिक डाइपोल, व्हाट डू वी मीन बाय दीज टर्म्स, अगर आप किसी भी पोल की स्ट्रेंथ को मैग्नेटिक लेंथ से मल्टीप्लाई कर दोगे, आपके पास बेटे आपका जो मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट है, जैसे इलेक्ट्रिक डाइपल मोमेंट निकाला था हमने फर्स्ट चैप्टर में, सेम चीज आपको मिल जाएगी बेटा। मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट को कैपिटल एम से डिनोट करेंगे, इट इज ए वेक्टर क्वांटिटी, ये साउथ से नॉर्थ की तरफ डायरेक्टेड होता है, डायरेक्शन इसका साउथ टू नॉर्थ है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन से उल्टा है। एंड मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट जो है, इट इज बिटवीन डिफाइंड एज द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ एंड मैग्नेटिक लेंथ बेटे। मैग्नेटिक लेंथ को आपने 2L बेटे बोल दिया है, और आपका जो पोल स्ट्रेंथ है ये आपने स्मॉल m ऑलरेडी बोल रखा है, कैपिटल m, देन इट विल बी बिटे स्मॉल m इनटू 2L, वेक्टर आप डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
एंड रिगार्डिंग द डायरेक्शन, ये साउथ टू नॉर्थ डायरेक्शन में हमेशा डायरेक्टेड रहता है। अब सबसे जरूरी बात, कई बार वो आपको कहते हैं कि आपने मैग्नेट को अलोंग द लेंथ कट कर दिया, व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑन द मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। आइए देखें जरा, दिस इज अवर मैग्नेट, नॉर्थ साउथ जैसे आपने ऑलरेडी मार्क कर रखे हैं, दीज आर देयर, यू आर कटिंग इट अलोंग द लेंथ इन दिस वे, इसके दो पीसेस कर दिए आपने, राइट इसकी पोल स्ट्रेंथ पहले एम थी, अब इस वाले मैग्नेट की एम बाई टू हो गई, राइट बेटा, और इस वाले पार्ट की अगेन एम बाई टू हो गई बेटा, पोल स्ट्रेंथ हाफ हो गई ना, आपने इसको डिवाइड कर दिया, वो क्यों एम था ना पोल स्ट्रेंथ, दो पार्ट कर दिए तो हाफ रह गया, आधा आधा रह गया ना बेटे। सो अब आपने अगर ये वाला मैग्नेट उठा लोगे, इसका मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट एम डैश कह दूं मैं, इट विल बी इक्वल टू द पोल स्ट्रेंथ इनटू द मैग्नेटिक लेंथ बेटा, राइट। तो ये टू को मैं एडजस्ट कर लेता हूं ऐसे बाहर, इट इज एम इंटू टू एल, ये तो आपको कहीं देखा दिखा लग रहा होगा, यस दिस इज वन हाफ ऑफ द मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट ऑफ द ओरिजिनल मैग्नेट। आपने अगर अलोंग द लेंथ इसको कट कर दिया तो मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट की न्यूमेरिकल वैल्यू हाफ रह जाएगी, इस फैक्टर को अपने माइंड में रखिएगा, राइट। और कई बार बेटे वो कहते हैं नहीं जी हमने ऐसे नहीं किया, हमने इसको मिडल में से दो पीसेस बना दिए इसके, ये वो भी देख लें एक बार, बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक, आपका ये बार मैग्नेट और आपने ये नॉर्थ पोल है ये साउथ पोल है, आपने इनको मिडल में से दो पीसेस में ब्रेक कर दिया। तो ये देखो बच्चों, ये टोटल लेंथ आपका 2L के बराबर था, अब ये लेंथ आपका सिर्फ L रह गया, अगर एक पीस उठा ले हम मैग्नेट का जो दो नए बने इनमें से, मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट को एम डैश बोलूं फिर से मैं, लिखवाओगे आप एम डैश इसके बराबर है, वेरी गुड, इट इज एम इन टू एल, अब टू एल नहीं आएगा, एल रह जाएगा, जिससे साफ हो गया ना, ये नॉर्थ था यहां साउथ बन गया, ये साउथ था यहां नॉर्थ बन जाएगा, दो बना लो ऐसे कर लो, बहुत अच्छी बात है, दो बना लो आप, ये लो ये नॉर्थ है ये साउथ, और ये आपका दूसरा पीस नॉर्थ और ये साउथ ऑलरेडी है, राइट। क्योंकि आपने पोल को थोड़ी डिस्टर्ब किया, आपने एरिया क्रॉस सेक्शन को कुछ भी नहीं कहा, आपने इसकी लेंथ को हाफ किया है, ये एक मिनट, ये चौक का पीस है, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मैं नहीं बदलता, ये सेम है, इसको मिडल में से मैं ब्रेक कर देता हूं, ये लीजिए दो पीसेस हो गए, इसकी लेंथ हाफ रह गई, हाफ लेंथ इसकी रह गई, राइट। तो देखो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो नहीं ना बदला मैंने, इट विल मीन कि इसका पोल स्ट्रेंथ नो चेंज, इट विल रिमेन एज सच एम, सिर्फ लेंथ में चेंज आएगा, तो आपका एम डैश जो है दैट इज इक्वल टू पोल स्ट्रेंथ इनटू मैग्नेटिक लेंथ, आपका मैग्नेटिक लेंथ, अब एक पीस का एल रह गया, आपने इसको हाफ कर दिया है, सो एम डैश इट विल बी बेटा वन हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया और टू से मैंने डिवाइड कर दिया, ऐसे टू से टू कैंसिल आउट हो ही जाएगा, सो अगेन एम डैश आपका वन हाफ ऑफ एम के बराबर आ जाएगा, कीप दिस थिंग इन माइंड, राइट। कोई पॉइंट ना समझ आया हो, कोई बात ना पता चली हो तो जरूर पूछिए, ई एल है, हाँ ई एल है, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि हमने 2L और M के प्रोडक्ट को इनिशियली मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट ऑफ द ओरिजिनल मैग्नेट बोला था, ठीक है ना बेटे, जस्ट मैनिपुलेटिंग, ना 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 वो सिर्फ एडजस्टमेंट किया है, राइट चलें आगे। इसके बाद हम बेटे बार मैग्नेट को अगर एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करेंगे, उसके ऊपर एक
टॉर्क लग जाता है, उस टॉर्क की थोड़ी सी कैलकुलेशन हमें जरूर कर लेनी चाहिए, बिकॉज दैट विल बी क्वाइट हेल्पफुल फॉर अस व्हेन वी विल बी गोइंग फॉर विद द मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट ऑफ ए करंट कैरियंग लूप इटा। आइए देखें, वी हैव विद अस टुडे ए बार मैग्नेट या टॉर्क ऑन ए बार मैग्नेट प्लेस्ड इन ए यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। बेटा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करोगे तो कितना टॉर्क लगेगा, कैसे लगेगा, कैसे हम कैलकुलेट कर पाएंगे? आइए कंसंट्रेट करें। ये आपका बेटा एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ये लगा हुआ है किसी रीजन ऑफ द स्पेस में, एंड आपने इनसाइड दिस यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड वी हैव प्लेस दिस बार मैग्नेट। इमेजिन दिस टू बी द बार मैग्नेट। बेटा ये लाइंस इंडिकेट करती हैं कि इधर नॉर्थ होगा इधर साउथ होगा, बिकॉज लाइंस आपकी नॉर्थ से साउथ की तरफ डायरेक्टेड होती हैं। किस मैग्नेट की ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हैं, वो मैग्नेट हमें नहीं विजिबल है, हमने सिर्फ इतना पता है कि इधर नॉर्थ इधर साउथ होगा। और हाउ मच लेफ्ट, ओके, इसका पोल स्ट्रेंथ स्मॉल एम, स्मॉल एम, इसका मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बी, मैग्नेटिक फोर्स इस पे लग जाएगा पोल स्ट्रेंथ इनटू मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बी, इस पे फोर्स लगेगा एम इनटू बी, इसने मैग्नेटिक फील्ड के साथ थीटा एंगल बना रखा है, आप यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दीजिए, ये आ गया टॉर्क। आप जानते हैं इट इज फोर्स मल्टीप्लाइड बाई परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इसको ही आप बेटे टॉर्क बोलते हो ना। फोर्स कितना बन गया एम इंटू बी, फोर्स एक्टिंग ऑन द आइदर पोल, चाहे ये ले लो चाहे ये ले लो, इनके बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये वाला है, इसको मैं एक्स बोल दूं फॉर द टाइम बीइंग। अगर तो मैग्नेटिक लेंथ तो आपने 2L ऑलरेडी बोल रखा है, सो यू विल से दैट एक्स अपॉन 2L परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज दिस इज इक्वल टू साइन ऑफ एंगल थीटा, एक्स इज इक्वल टू 2L साइन थीटा, एंड एज ए रिजल्ट ऑफ दैट ये आप यहाँ पे 2L साइन थीटा से इसको जस्ट मल्टीप्लाई कर दोगे, टॉर्क आपके पास आ गया जी एम। मैंने सेपरेट किया इसको, 2L मैग्नेटिक लेंथ को सेपरेट, स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड बी एस एच साइन ऑफ एंगल थीटा, थीटा इज द एंगल एट विच द मैग्नेट इज इंक्लाइंड विद द मैग्नेटिक फील्ड, ये आपका मैग्नेटिक डाइपल मोमेंट हो गया। सो टॉर्क एम बी साइन थीटा, वेक्टर फॉर्म में अगर आप ले लोगे टाउ वेक्टर, इट इज एम वेक्टर क्रॉस बी वेक्टर, इसको एक बार देख लीजिए, ये रिजल्ट मुझे चाहिए होगा कल, कल हम जब लूप डिस्कस करेंगे ना, आई विल मेक यूज ऑफ दिस रिजल्ट, अदरवाइज ये डायरेक्टली सिलेबस में नहीं है। अब मैंने सिर्फ इस रिजल्ट को यूज करना है, दैट इज वाई आई हैव मेड दिस डेरिवेशन बेटा, राइट बेटा? सो फ्रॉम माई साइड बेटे दैट्स ऑल फॉर द डे, अगर आपका कोई पॉइंट है तो आप जरूर बताइए, प्लीज प्लीज कीप सिटिंग। हाँ जी, फिर टॉर्क फिर आपका जो है वो नहीं लगेगा बेटा, जीरो हो गया ना, वो पैरेलल ही हो गया फील्ड के आपका, है ना? अगर वो ऑलरेडी पैरेलल है, सो थैंक यू ऑल बेटा।